हिंद एवरीवन, आप सबका आपके यूट्यूब चैनल राष्ट्रीय सेवा पे स्वागत है। क्लुचेवेस्को वोल्केनो दोबारा से इरप्ट हुआ है ऑन द रशियन कामचटका पेनिसुला। कामचटका पेनिसुला जो कि ईस्टर्न पार्ट ऑफ द रशिया में फॉल करता है बिटवीन सी ऑफ ओखोट्स्क एंड द बेरिंग सी। वही अगर हम पेनिसुला की बात करें तो एक ये लैंडफॉर्म है जो कि 3 साइड से पानी से सराउंड होता है और एक साइड से लैंड पे। अगर हम इस वोल्केनो की बात कर लें तो ये वन ऑफ द हाईएस्ट एक्टिव वोल्केनो है एंड ये स्ट्रेटो वोल्केनो का एक टाइप है। वहीं अगर हम इस पेनिसुला की बात कर लें तो ये फॉल करता है इन द पैसिफिक रिंग ऑफ फायर, जहां पर आपको सबसे ज्यादा वोल्केनिक इरप्शंस, अर्थक्वेक एंड अदर जियोथर्मल एक्टिविटीज देखने को मिलेंगी। इस और इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल देखते रहिए। जय हिंद टू ऑल, टेक केयर।